राम राम साहब। आजकल प्रेम बहुत ही दुर्लभ हो चुका है और इस दुर्लभ प्रेम में कब कौन किसको किस प्रकार छोड़ जाए पता नहीं चलता। और अगर कोई किसी को कुछ दिन बाद ही छिड़क कर छोड़ दे तो कोई अचरज नहीं। आज की हमारी कविता इसी पर, और आज की हमारी कविता का शीर्षक है अब बातें नहीं। सारे दिन की बातें, मुलाकातें और किस्से कहता, सारे दिन की बातें, मुलाकातें और किस्से कहता, अपना मान तुम्हें अपने पल पल की कहता, सबसे दूर मन भाने तक तुमने सुना, सबसे दूर मन भाने तक तुमने सुना, मन भर जाने पर या नई खुशियों के दस्तक पर कहा, जो होता होने दो मुझे क्यों कहते हो, नई खुशियों के दस्तक पर कहा, जो होता होने दो मुझे क्यों कहते हो, अपनी जिंदगी जियो मुझे क्यों लेते हो, अपनी राहें जुदा जुदा, अंदाज और उम्र पता, सब जान मन भाने तक देता था बता, सब जान मन भाने तक देता था बता। अब कहा कि क्यों कहते हो, समझ रहा सुनने की नहीं चाहते हो, तो अब से अपनी बातें ना कहूँगा, ना कोई किस्सा ना हाल कहूँगा, फिर कोई बात ना होगी कहने को, कहूँ क्या और क्या रहा कहने को, कहूँ क्या और क्या रहा कहने को, कहना ना फिर कभी कोई पास ना रहे तो, अपनापन लगे ना और लगे ना मन तो, मैं भाव नहीं खा रहा बात मान रहा, बस देखी दुनिया अब समय गुजार रहा, देखे रंग और लड़कियां कई, तुम में भी आती अदाए वो, और कोई अचरज नहीं, आज से अपनी सी टॉक नहीं, बातें कम ही होगी और बस जवाब है अब बातें नहीं, अब बातें नहीं। तो कैसी लगी आपको हमारी कविता? अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। रोज हमारी नई नई कविताओं से जुड़े रहने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।